नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त चेतन भोला और आप देख रहे हैं भोला मैटर। आज की इस वीडियो में बहुत ही अच्छा टॉपिक लेके आया हूं जो कि है डीजल इंजन मिसफायर। जो मैंने पहले मिसफायरिंग की वीडियो बनाई थी उस पे ज्यादा फोकस स्पार्क इग्निशन मतलब पेट्रोल वाले इंजनों पे था, लेकिन इसमें मैंने फोकस किया डीजल इंजन पे, क्योंकि डीजल इंजन में भी कई बार मिसिंग होती है और उनके क्या क्या रीजन है, कैसे सॉल्व किया जा सकता है उसके बारे में बात करेंगे। तो प्लीज वीडियो को अंत तक जरूर देखना, बहुत कुछ जानने को मिलने वाला है। आज आपको डीजल इंजन मिसफायर के बारे में बहुत ही अच्छा कंटेंट, रिच कंटेंट मैंने इकट्ठा किया है और आपको मिलने वाला है। वीडियो को अंत तक देखना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को अपने दोस्तों से शेयर जरूर कर देना। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा, जैसे कि मैंने उस वीडियो में बताया था कि मिसफायर होता क्या है। फिर मिसफायर का मतलब कि फ्यूल अंदर पहुंच गया लेकिन वो जला नहीं, किसी भी रीजन से नहीं हो सकता कि वो ना जला हो और वो नहीं जलता, तो फिर उसकी वजह से मिसफायरिंग हो जाती है। मिसफायरिंग मतलब कि या तो स्पार्क की वजह से ना हुई, स्पार्क इग्निशन में यहाँ पे और कुछ रीजन होते हैं जिसकी वजह से कंबशन होता है। अगर वो उनमें से कोई चीज खराब हो जाए तो फिर यहाँ पे मिसफायर हो जाती है। मिसफायर मतलब फायर होने तो चाहिए थी लेकिन वो मिस हो गई, मतलब मिसफायर हो गया। तो इसके पीछे क्या क्या होता है, डीजल इंजन में होता क्या है कि एक तरफ से आपकी खाली एयर आती है और बीच में होता है ये इंजेक्टर जो कि इसमें आपका फ्यूल को इंजेक्ट करता है। बिल्कुल बहुत ज्यादा एटॉमिक साइज बहुत छोटा करता है, एटोमाइजर बोल सकते हैं इसे। बहुत ही छोटी छोटी ड्रॉपलेट्स बनाता है उसके और उसको एयर के साथ मिला देता है। उसके बाद जब कंप्रेशन होता है, ये जब पिस्टन ऊपर जाता है तो हाई कंप्रेशन होता है। बहुत ज्यादा हाई कंप्रेशन होने की वजह से वो जो डीजल फ्यूल इसके अंदर आया ना, इस जो इंजेक्टर ने डाला, उसमें क्या होता है कि वो एक प्रेशर के बाद, एक मैक्सिमम प्रेशर के बाद और एक टेम्परेचर जब उसे मिल जाता है तब वो खुद से जलने लग जाता है। तो उस टेम्परेचर प्रेशर पे जाकर यहाँ पे डीजल फ्यूल जलता है और फिर आपका कंबशन होता है। तो अभी अगर इसमें कोई कमी हो सकती है तो क्या क्या हो सकती है वो बात करते हैं। कि या तो एयर फ्यूल मिक्सचर जो बन के आ रहा है, जैसे मतलब ये जो एयर आ रही है और यहाँ से जो फ्यूल आ रहा है, इन दोनों का जो मिक्सचर है वो बराबर लेवल का ना हुआ हो, या फिर बहुत ज्यादा लीन हो गया हो, मतलब फ्यूल की मात्रा बहुत कम हो गई है, एयर की मात्रा बहुत ज्यादा हो गई है, या फिर फ्यूल ही फ्यूल हो गया हो, एयर बहुत कम हुई हो, तो उसकी वजह से हो सकता है कि कंबशन ना हुआ हो। तो इसके बीच में एयर फ्यूल मिक्सचर अच्छा होना बहुत ज्यादा जरूरी है। अगर हम आगे की बात करें तो इंजेक्शन टाइमिंग, मतलब कि मान लो कि आपका एयर आ गई बहुत देर पहले, पिस्टन पूरा ऊपर तक पहुंच गया और अभी तक फ्यूल ही इंजेक्ट नहीं हुआ है, तो भी मिसफायर हो जाएगा। क्योंकि कंप्रेशन, जब एक कंप्रेशन आ गया उसके बाद भी आपका फ्यूल इंजेक्ट नहीं हुआ, या फिर उससे बहुत देर पहले आपने फ्यूल इंजेक्ट कर दिया, तो उसकी वजह से हो सकता है कि आपका जो फ्यूल है उसको मैक्सिमम टेम्परेचर प्रेशर ना मिल पाए जिसपे वो जल जाएगा, तो वहां पे प्रॉब्लम आ सकती है। तो दूसरी चीज हो गई इंजेक्शन टाइमिंग की। और तीसरी चीज है कि कंप्रेशन जो यहाँ पे मिलने वाला था इसे, वो कंप्रेशन ना मिला हो, जो उसे कंप्रेशन रेशियो, मतलब जो उसे प्रेशर चाहिए, कंप्रेशन का जो प्रेशर चाहिए उसे, वो प्रेशर ना मिला हो, तो उसकी वजह से भी हो सकता है। तो अब हमें बात करनी चाहिए कि इन तीनों के पीछे के रीजन क्या है। जैसे मान लो सबसे पहले एयर फ्यूल मिक्सचर आया, तो एयर फ्यूल मिक्सचर खराब होने के क्या क्या रीजन हो सकते हैं। हो सकता है मैफ जो सेंसर होता है वो खराब हो, जिसकी वजह से वो जो सेंस करता है कि कितनी एयर अंदर जा रही है उस हिसाब से वो फ्यूल को इंजेक्ट करेगा, लेकिन अगर वही खराब हो जाए तो दिक्कत हो सकती है। दूसरी चीज कि आपका जो इंजेक्टर है वो इंजेक्टर अच्छे से काम ना कर पा रहे हो, उतना जितना फ्यूल चाहिए उतना भेज ही ना पा रहे हो सकता है कि जो पंप है, जो पीछे से पंप इसको फ्यूल को पंप करता है, वो हो सकता है कि पंप में उतना ज्यादा प्रेशर क्रिएट ना हो पा रहा हो कि वो इस हाई प्रेशर वाले एरिया में फ्यूल को इंजेक्ट कर पाए, तो फिर ये तीसरा रीजन भी हो सकता है। चौथा हो सकता है जो फ्यूल फिल्टर है, वो अच्छे से फ्यूल को फिल्टर ना कर पा रहा हो, या फिर फ्यूल फिल्टर पूरा का पूरा क्लॉग हो गया हो तो फ्यूल ही ना निकल पा रहा हो, तो ये भी रीजन हो सकता है कि फ्यूल फिल्टर में खराबी हो। उसके बाद हो सकता है कि जो आपका एयर फिल्टर है वो पूरा का पूरा क्लॉग हो गया हो, उसके अंदर से हवा ही ना निकल के आ पा रही हो, क्योंकि अगर एयर फिल्टर का क्लॉग हो गया तो एयर जितनी निकल के आएगी वो काफी कम हो जाएगी, जिसकी वजह से आपका जो एयर फ्यूल मिक्सचर है फिर से खराब हो जाएगा। तो एयर फ्यूल मिक्सचर खराब होने के ये सारे जो आपका रीजन है वो हो सकते हैं। अगर बात करें कि जो इंजेक्शन की टाइमिंग थी, जो जिसके बारे में बात कर रहे थे, इंजेक्शन की टाइमिंग की क्या क्या चांसेस होते हैं, खराब होने के क्या क्या चांसेस हो सकते हैं। तो इंजेक्शन होता है कि आपकी कैम की या फिर क्रैंक की, इन दोनों में से किसी भी एक पे सेंसर लगा सकते हैं और देख सकते हैं कि क्रैंक कौन से डिग्री पे घूम रही है और कौन से डिग्री पे इसको करना है इंजेक्शन। लेकिन होता क्या है कई बार कि अगर आपका क्रैंक सेंसर खराब हो जाए तो वो फिर खराब रीडिंग देगा ईसीयू को, फिर ईसीयू गलत टाइम पे इधर से इंजेक्शन करवा देगा। मान लो कि जब आपका इनटेक स्ट्रोक है उसी टाइम पे आपने उसी टाइम पे जब आपका एयर आ रही है उससे पहले ही आपने करा दिया, और या फिर उसके बाद आपने इंजेक्शन कराया, तो फिर आपका काम खराब हो सकता है। तो फिर इंजेक्शन की टाइमिंग मतलब कोई मायना नहीं रह जाएगा उसका।
अगर अगली बात करें तो हो सकता है कि इंजेक्शन जो पंप है वो अच्छे से काम ना कर रहा हो, जिसकी वजह से जब उसे फ्यूल आना चाहिए, जितनी क्वांटिटी में फ्यूल इस टाइम तक आ जाना चाहिए था उस टाइम तक वो फ्यूल भेज ही ना पाए क्योंकि पंप अच्छे से काम नहीं कर रहा है। और जो तीसरी चीज हो सकती है कि जो इंजेक्टर है उसके अंदर कुछ ना कुछ पार्टिकल फंस गए हैं, जिसकी वजह से प्रेशर भी पूरा है, सब कुछ पूरा है, लेकिन वो फ्यूल इंजेक्ट ही नहीं कर पा रहा है। तो मेन रोल जो अभी तक आप देख पा रहे हैं कि इंजेक्टर का बहुत बड़ा होता है किसी भी मिसफायरिंग में, डीजल की बात करें तो। अब अगला जो तीसरी बात थी हमारी कि कंप्रेशन लो हो सकती है, कंप्रेशन रेशियो उतना ज्यादा नहीं हो सकता। तो कंप्रेशन लो होने का मतलब क्या है कि हो सकता है कि ये कंप्रेशन रेशियो तो हमेशा फिक्स रहेगा, पिस्टन उतना ऊपर जाने ही जाना है, लेकिन हो सकता है कि कहीं से वो जो प्रेशर उसने क्रिएट किया वो लीक कर जाए। मतलब मान लो कि पिस्टन यहां से यहां तक गया तो कंप्रेशन तो उसने किया, लेकिन हो सकता है ना कि वो कहीं से लीक कर गया, जिसकी वजह से जो उसने प्रेशर क्रिएट किया वो लीक हो गया। तो उसके क्या क्या रीजन हो सकता है कि जैसे कि अपनी जो पिस्टन रिंग्स हैं ये घिस गई हो, तो यहां से जो भी प्रेशर क्रिएट हो वो नीचे चला जाए। दूसरा ऑप्शन ये हो सकता है कि यहाँ पे जो वॉल्व है ये घिस गया हो, जो ये यहाँ पे जितना भी प्रेशर क्रिएट किया वो यहाँ से निकल गया, फिर वो यहाँ से निकल गया, ये भी ऑप्शन हो सकता है। हो सकता है कि यहाँ पे जो एक गैस्केट होती है, यहाँ पे ऊपर वाले हेड में और सिलेंडर के बोर में इधर एक गैस्केट लगी होती है जो कि ऊपर वाले इंजन के पार्ट को नीचे वाले इंजन के पार्ट को जोड़ रही होती है। अगर आपकी गैस्केट जल गई होगी, खराब हो गई होगी, तो ये जो भी धुआं जो भी प्रेशर क्रिएट होगा वो यहाँ से लीक कर सकता है। ये तीसरा रीजन भी हो सकता है। उसके बाद रीजन एक और हो सकता है जो कि है टाइमिंग का डिफरेंस। अगर टाइमिंग मतलब मान लो कि अगर आपकी क्रैंक घूम रही है अपने हिसाब से और आपने जो टाइमिंग सेट करी है, मान लो अभी थोड़ी देर पहले आप इंजन सेट करा के लाए हो, तो फिर हो सकता है कि उसने जो टाइमिंग दोनों की मैच करनी होती है वो अच्छे से मैच ना हुई हो। तो ये भी हो सकता है कि क्रैंक अपने हिसाब से घूम रही है, कैम अपने हिसाब से घूम रही है, तो जब इसका एग्जॉस्ट स्ट्रोक हो रहा है उस टाइम पे आपका इनटेक मैनिफोल्ड खुल रहा है। मतलब ऐसे भी कुछ ऑप्शन ब्लंडर्स हो सकते हैं, लेकिन ये वाला रीजन बहुत ही रेयर होगा, कभी भी होगा तो। और सिलेंडर हेड के अंदर भी कुछ क्रैक्स कई बार आ जाते हैं, कई बार क्या होता है बहुत ज्यादा कंबशन हो जाता है, तो कहीं क्रैक्स आ सकते हैं जिसकी वजह से निकल सकता है प्रेशर। और हो सकता है कई बार इंजेक्टर थोड़ा सा ढीला हो गया हो, या फिर मतलब कुछ ऐसे रीजन छोटे मोटे वो भी हो सकते हैं। एक चीज के बारे में बताना भूल ही गया था जब एयर फिल्ड मिक्सचर की बात कर रहा था कि यार जो एयर फिल्ड मिक्सचर आ तो गया, लेकिन उसको एक टेम्परेचर भी चाहिए ना जलने के लिए। एक टेम्परेचर और प्रेशर, दो चीजें चाहिए होती है डीजल इंजन में उसको जलने के लिए। अब उसे टेम्परेचर कहां से मिलेगा? टेम्परेचर उसे देता है ग्लो प्लग। और ये खासकर सर्दियों में आपको ऐसी प्रॉब्लम देखने को मिलेगी मिसफायरिंग की, क्योंकि ग्लो प्लग का मेन काम आता है सर्दियों में। अब सर्दियों में क्या हो गया, अगर ग्लो प्लग जो है वो जला और मतलब ग्लो प्लग काम करना बंद कर देता, तो क्या होगा कि जो भी एयर फिल्ड मिक्सचर हो गया वो फ्यूल मिक्सचर वो उसको एक टेम्परेचर मिला ही नहीं कि जिसपे वो जल पाए। तो एक प्रेशर तो उसे मिला लेकिन टेम्परेचर नहीं मिला, तो भी वो फ्यूल नहीं जलेगा। तो ग्लो प्लग की भी बहुत बड़ी रिक्वायरमेंट है इसके अंदर कि आपको एक टेम्परेचर और एक प्रेशर दोनों चीजें देनी होती है फ्यूल को। अब समराइज कर लेते हैं इन सारी चीजों को कि अगर आपको ये कोई प्रॉब्लम आती है, मैंने तो रीजन बताया, अब बताता हूं कि इसको कैसे ठीक करना चाहिए। एज अ मतलब आप हो तो मैं चाहता हूं कि मैं धीरे से, मतलब ऐसे थोड़ी कि मैं डायरेक्ट क्रैंक शाफ्ट खोल के बैठ जाऊंगा कि देखूंगा कि क्या प्रॉब्लम है, टाइमिंग की क्या प्रॉब्लम है। तो इससे अच्छा एक एक करके चलना चाहिए हमें, छोटे से बड़े तक। तो सबसे पहले जब भी आपके कभी मिसफायर हो तो सबसे पहले आपको इंजेक्टर चेक करने चाहिए। इंजेक्टर को निकाल के, और जब आप एक बार ऑन करेंगे तो इंजेक्टर क्या आपका फ्यूल दे भी रहा है कि नहीं दे रहा है। और उससे भी पहले आपको चेक करने चाहिए उसके कनेक्टर्स, जो इंजेक्टर के ऊपर कनेक्टर्स लगे हैं उनको अगर आप निकाल के देखोगे, अगर आपको निकालने के बाद अगर आपके इंजन की आरपीएम थोड़ी सी कम होती है, एक एक करके निकालना। पहले फर्स्ट वाले सिलेंडर का इंजेक्टर निकाला, क्या कुछ आरपीएम कम हुई कि नहीं हुई। अगर कम हुई तो इसका मतलब इंजेक्टर वर्किंग था, और अगर कम नहीं हो रही है तो फिर आपका इंजेक्टर काम नहीं कर रहा था। दूसरी चीज, फिर दूसरे सिलेंडर का निकालो, फिर तीसरे सिलेंडर का, एक एक करके निकालोगे तो आपको पता चल जाएगा कौन सा इंजेक्टर है जो काम नहीं कर रहा है। अब उसके बाद क्या है कि इसी से आप इंजेक्टर का पता कर लोगे। और उसके बाद अगर मान लो कोई इंजेक्टर आपने स्पॉट कर लिया, फिर इंजेक्टर को निकालो, इंजेक्टर को एक बार सर्विस करो और फिर लगा के देखो। हो सकता है कि इंजेक्टर के अंदर कुछ फंसा हुआ हो, वो जो निकल जाए आपकी सर्विस करने से। और अगर नहीं होता है तो फिर आपको इंजेक्टर रिप्लेस कराना पड़ेगा। दूसरा जो चीज करनी चाहिए इंजेक्टर के बाद वो है ग्लो प्लग। ग्लो प्लग चेक करो क्या वो जल भी रहा है, क्या उसके कनेक्टर काम भी कर रहे हैं कि नहीं कर रहे। उसके बाद आप आओ एयर फिल्टर पे। एयर फिल्टर क्या क्लॉग्ड तो नहीं है, पूरा ज्यादा क्लॉग्ड हो तो उसे थोड़ा सा झाड़ के दोबारा लगा दो, उसमें ज्यादा कुछ टाइम भी नहीं लगता, तो एक तरह से सर्विस भी हो जाएगी।
उसके बाद हेड गैस्केट देखो कि मतलब अब आप थोड़ा थोड़ा करके चेक करो, साइड साइड से गैस्केट तो नहीं कहीं फट गई है जहां से धुआं निकल रहा हो। उसके बाद आपको देखना पड़ेगा, फिर आप अगर आप इंजन खोल ही रहे हो, हेड गैस्केट चेक कर ही रहे हो, तो फिर आपको वॉल्व लीक भी चेक कर लो, वॉल्व के आसपास कहीं लीक तो नहीं है, हेड में कोई लीक तो नहीं है। फिर पिस्टन रिंग को चेक करो, क्या पिस्टन रिंग की तरफ से कोई लीक तो नहीं हो सकता। और उसके बाद लास्ट में आप टाइमिंग प्रॉब्लम भी देख सकते हैं। तो ये कुछ सीक्वेंस है जिसको आपको फॉलो करना चाहिए जब भी आप इंजन मिसफायर को या फिर डीजल इंजन मिसफायर को आप जब भी चेक करते हैं। तो बहुत कुछ था इस वीडियो में, और शायद मैं आज भी थोड़ा थोड़ा जल्दी बोल गया, सॉरी फॉर दैट। लेकिन अगर आपको कुछ समझ में ना आया हो तो प्लीज कमेंट सेक्शन में या फिर इंस्टाग्राम या फेसबुक पे भी पूछ सकते हैं, मैं उधर जल्दी से जल्दी आपका रिप्लाई करने की कोशिश करूंगा। तो धन्यवाद दोस्तों मेरी वीडियोस को देखने के लिए। मेरी वीडियोस को देखते रहिए, शेयर करते रहिए, सब्सक्राइब करते रहिए, बस इतना ही तो चाहिए। धन्यवाद दोस्तों। इंस्टाग्राम या फिर फेसबुक पे कभी भी क्वेश्चन पूछिए, बहुत जल्दी आपको रिप्लाई मिल जाएगा। धन्यवाद दोस्तों। अरे संती मार रहा संसार, अब तू आने दे ललकार, तेरी तो बाहें पतवार, कदम है तेरे हाहाकार।